हेलो दोस्तों, देखिए मेरे पास एक होम थिएटर आया है स्टोन कंपनी का, जिसमें नो साउंड आ रहा है। कोई भी साउंड नहीं आ रहा। फुल बेस में भी देखो, एफएम मोड में बेस में भी आवाज़ नहीं आ रहा, स्पीकर में भी हमारा कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा। तो इसमें हमने चेक किया, वॉल्यूम चेक किया। सबसे पहले वॉल्यूम सही है, बराबर। इसके बाद हमने जब चेक किया तो यहाँ पे देखिए जो आईसी आती है ना, देखिए एक बूफर की आईसी इधर फटी हुई है, एक स्पीकर की भी फटी, तो इसकी वजह शॉर्टिंग है, इसकी वजह से आवाज़ नहीं आ रहा है। तो इसे हम चेंज करेंगे और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, होम थिएटर रिपेयरिंग वाला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना दोस्तों। होम थिएटर, टावर, एलईडी टीवी वगैरह कुछ भी अगर रिपेयरिंग हम घर बैठे सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। धन्यवाद।